बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। ये एक होंडा CG125 की सिलेंडर किट हम रिप्लेस करने लगे हैं और साथ में रॉकर की यही वाली पिन, ये जो फ्री प्ले आपको नज़र आ रही है, ये नहीं होनी चाहिए। अगर जो इस पिन को भी हम वही उसी नए सिलेंडर में फिट कर दें तो इशू क्या होगा कि बाइक के टैपर्स जो हैं आपको ज़रूरत से ज़्यादा टाइट करने पड़ेंगे, तब भी टैपर्स की आवाज़ जो है वो इंजन से ख़त्म नहीं होगी। और जब भी इंजन रिबिल्ड किया जाता है, ये छोटी छोटी चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। अब ये जो रॉकर पिन है, इसके अंदर आप यहाँ पे फ्री प्ले देखें, ये बहुत ज़्यादा है। अगर हम इनको रिप्लेस कर देंगे तो इंजन का जो साउंड है वो बहुत ही ज़बरदस्त हो जाएगा, इंजन में नॉइज़ प्रॉब्लम जो है वो नहीं होगी। अगर फॉर एग्ज़ाम्पल हम कस्टमर की रिक्वायरमेंट के मुताबिक इन्हीं रॉकर्स को और इन्हीं पिन्स को फिट कर दें, हो सकता है आप जब इंजन स्टार्ट करें उस वक्त आवाज़ ना हो, लेकिन गर्म होने के बाद आवाज़ आने लग जाएगी। अब फिर कस्टमर का जो इतना ज़्यादा खर्चा होगा उसको बहुत ज़्यादा तकलीफ होगी कि मेरा खर्चा भी ज़्यादा हो गया और फिर भी बाइक के इंजन से नॉइज़ जो है वो ठीक नहीं हो रही। तो लिहाजा जब कभी भी इस तरह के ये छोटे छोटे इश्यूज़ हों तो बड़े डीपली आपने ये चेक करने हैं, ताकि इन फ्यूचर आने वाले 3 से 4 साल तक बाइक के इंजन के हवाले से कोई किसी किस्म का प्रॉब्लम ना हो जब भी इंजन रीबिल्ड करवाया जाए। अब सिलेंडर किट हम रिप्लेस कर रहे हैं तो साथ में हम इसके जो रॉकर्स हैं ये भी क्रॉनली फान कंपनी के फ़िट करने लगे हैं और इसकी जो पिन है ये भी क्रॉनली फान कंपनी की फ़िट करने लगे हैं। ये क्रॉनली फान कंपनी की पिन है, इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी होती है और कीमत भी इंतहाई मुनासिब होती है। और ये इसके रॉकर्स हैं, इनकी भी क्वालिटी बहुत अच्छी है और इनकी प्राइस भी बहुत ही मुनासिब है। पिन के अंदर पिन को फिट करने से पहले पिन की झरी के अंदर यहाँ पे आपने एक रबड़ का रिंग फिट करना है और एक अदद हमारे पास इस तरह की वार्शल होनी चाहिए जो कि रॉकर्स की फ्री प्ले को ख़त्म करती है। अब सिलेंडर में इस जगह पे यहाँ पे आपने सबसे पहले वार्शल रखनी है। वार्शल रखने के बाद आपने रॉकर्स को फिट करना है, ये राइट साइड पे और ये लेफ़्ट साइड पे। अब सबसे पहले आपने लेफ़्ट साइड वाला जो रॉकर है उसको ऊपर वाली साइड पे और जो राइट साइड वाला है उसको नीचे वाली साइड पे आपने रखना है और फिर पिन को प्रॉपर लुब्रिकेट करने के बाद हमने फिट कर देना है। अब पिन को फिक्स करने के लिए हमें यहाँ पे पंचिंग करनी पड़ती है। अब इसके अंदर जो फ्री प्ले थी वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, आप देख सकते हैं। अब ये फ्री प्ले ख़त्म होगी तो टैपर की जो नॉइस है वो भी ख़त्म हो जाएगी। टैपर्स जो हैं वो बिल्कुल सही एडजस्टमेंट पे आवाज़ नहीं करेंगे। जिन दोस्तों को ये प्रॉब्लम होता है कि बाइक गर्म होने के बाद इंजन से टैपर्स की आवाज़ आने लग जाती है, वो अपनी पुरानी बाइक का ये काम कराएंगे तो इंशाल्लाह मसला जो है वो ठीक हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।